किसान वीरों, आज हम पहुंचे हैं स्पेशली मेरठ के अंदर, जहां पर काफी अच्छा पशुधन हमें देखने को मिला है। स्पेशली गिर नस्ल और थार पारकर नस्ल, तो बहुत ही शानदार नस्ल है। जो यहाँ पर गाय जीती है उनके बारे में मैं आपको उनको दिखाऊंगा भी, और उनके जो ओनर है उनसे भी हम बात करेंगे। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। तो सर नमस्कार। नमस्कार जी। सर पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो, आपकी गायों ने यहाँ पे जीता है। धन्यवाद जी। सर अपना नाम बताएं और आप कहाँ से हैं? मेरा नाम सुदामा है और हम मेरठ से है, रहने वाले गांव चिटोली है हमारा। तो सर आप हमें अपनी इस देसी गाय के बारे में, शानदार थार पारकर नस्ल के बारे में बताएं सर। ये एक तो इनमें क्वालिटी बहुत अच्छी है दूध की इनकी, ठीक है सर। और ये बीमारी में बहुत सक्षम है अपने आप में, और ये जो है दूध भी अच्छा है इसका। ये पहली बार भी आई है, 18 किलो दूध है इसमें। 18 किलो दूध है इसका। इसकी एज कितनी है? ये कितने उम्र में ब्याह जाती है? एज इसकी 2.5 साल है। तो 2.5 साल है, मात्र 2.5 साल। ये दो दांत है हाँ, अभी ये। 2 दांत। तो सर बताएंगे ये आपकी घर की है या आप इसको कहीं से लेके आए थे? लाए थे इसे हम। कहाँ से लेके आए थे सर आप हम इसको? इसको लाए थे, सूरतगढ़ के पास गांव है। सूरतगढ़ के पास से आप इसको लेके आए थे? हाँ जी। तो सर आप बताएंगे आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है, क्योंकि वहाँ का माहौल और है राजस्थान का, हमारे हरियाणा पंजाब यूपी का और है। तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है? नहीं, बहुत अच्छा है ये। कहीं भी ठंड भी सहन करती है और गर्मी भी। बहुत मतलब मजबूत नस्ल है ये। ठीक है सर। इसने किस कंपटीशन में इसने जीता है? दूध में। दूध कंपटीशन हाँ, में जीता है। दूध में। तो सर मैं आपकी और गाय भी देखना चाहूंगा, इसके बारे में सर आप कुछ और बताना चाहेंगे? ये गिर है हमारी जी। आप यहाँ पे गिर नस्ल की बहुत ही शानदार गाय देख सकते हैं, जिसने गोल्ड पोजीशन है, यानी कि जो जीती है यहाँ पे। बहुत ही शानदार नस्ल है। और इसके जो थनों की लोकेशन है, इसके थनों का साइज आप देख सकते हैं, काफी बड़े साइज के थन है। आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार। रूह खुश हो जाती है इतना शानदार पशुधन देख के। तो गाय का मन नहीं लग रहा था, तो इसके ओनर ने उसको थोड़ा सहलाया है। तो सर आप मुझे अपनी प्यारी गाय के बारे में बताएं सर। गाय काफी अच्छी है, मिल्क की क्वालिटी बहुत अच्छी है, और मिल्क बहुत ज्यादा है इसके पास। ये दूसरे भी आई है, अब की बार 26 किलो दूध इसने दिया है। 26 किलो दूध दिया, बहुत ही शानदार है सर। इस गाय के बारे में सर आप और क्या कहना चाहोगे? बस मैं तो ये कहना चाहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा आदमी इसमें इंटरेस्ट लेवे देसी गायों में, और बहुत अच्छी क्वालिटी है इनकी दूध की, और मतलब हर मौसम में ये। तो सर मैं आपसे एक बात और जानना चाहूंगा। नॉर्मली हमारे जो पशुपालक हैं वो जा रहे हैं एचएफ जर्सी की तरफ, तो आपने देसी गाय क्यों रखी हुई है ये? नहीं, एचएफ तो हमारे मतलब दूध हमें अच्छा नहीं लगा एचएफ का। ठीक है सर। हाँ, दूध की क्वालिटी जो है देसी में ही है क्वालिटी, और इससे अच्छी क्वालिटी नहीं है। ठीक है सर। जैसे पशुपालकों को काफी समस्या आती है, इनमें मेल काफ की समस्या आती है, क्या आपको ऐसी समस्या आई है इसकी? नहीं नहीं, कुछ नहीं। ये आपका वहां से जूनागढ़ से ही आता है इसका सीमन जो आता है। ठीक है सर। हाँ, और हमारे इधर बुल भी है। ठीक है, आपने इसका बुल भी रख रखा है? बुल भी है हमारे पास, इसका बुल आया हुआ है इधर ही। यानी कि मैं अभी देख रहा हूँ, अब तो कुछ किसानों का देसी गाय की तरफ रुझान हुआ है, लेकिन अब आप ना बताएं आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? अच्छा रहेगा, किसान के लिए बहुत फायदेमंद है ये। हाँ। सर आप इससे इनकम कैसे निकाल पाते हो? बहुत सारे पशुपालक इस कारण नहीं रखते देसी गाय, किसमें इनकम कम है। इनकम तो देखो इसमें काफ़ी है, लेकिन हम इसका दूध बेचते नहीं है, घर में इस्तेमाल करते हैं। इनकम तो काफ़ी है, 26 किलो दूध दे रही है, और यहाँ पे इसका रेट 150 रुपये किलो का है मेरठ में। 150 रुपए केजी इसका दूध बेच रहे? 150 रुपये केजी आप कहीं भी ले जाओ, 150 रुपये केजी देसी गाय का नहीं मिल रहा। तो सर एक बात मुझे और बताएं भी, जो देसी गाय नहीं पालते, मैं उनसे पूछता हूँ वे क्यों नहीं पालते, तो वो बोलते हैं कि ये लात बहुत मारती है, या ये समय पे गाभे नहीं होती, इसका बहुत कम समय का ब्यात है। आप बताएं आपका एक्सपीरियंस अब तक कैसा रहा है इस मामले में? नहीं जी, हमारा तो बहुत अच्छा रहा है। ज्ञापन भी समय पे होती है, दाना वाना खवाने के ऊपर बात है, बिल्कुल सही रखो आप। ज्ञापन भी सही टाइम पे होगी और दूध भी अच्छा देगी। लात वात कुछ नहीं मारती, बहुत सीधी गाय है। सर आप मुझे बताएंगे आपको 26 लीटर की गाय कहाँ से मिल गई, क्योंकि नॉर्मल पशुपालकों को गाय मिलती नहीं है। ये जूनागढ़ से ही लाया था मैं। जूनागढ़ से लेके आया था सर? थार पारकर और सूरतगढ़ से आई थी ये। थार पारकर सूरतगढ़ से। ठीक है सर। तो सर आप मुझे इसके बारे में बताएं भी, बहुत सारे पशुपालक ये कहते हैं कि ये ज्यादा लंबे समय तक दूध नहीं देती, आपका एक्सपीरियंस इस मामले में कैसा रहा है? नहीं जी, अब ये 2 महीने की गाय आ रही है। ठीक है। और 18 किलो दूध है इसमें। 18 किलो दूध है? ये 7 महीने तक दूध देगी। 7 महीने तक दूध हाँ देगी? जी, दूध देगी। तो बहुत ही शानदार है सर, इतना तो भैंस से भी ज्यादा है। और तो हमारे पास घर पे है काकरेज है।
कांकरेज भी रख रखी है आपने? काकरेज भी रख रखी है। उसे वो 7 महीने की गाभण होगी, 10 किलो दूध है काकरेज में। तो सर आप मुझे बताएंगे आपको टोटल कितना समय हो चुका है देसी गाय को रखते हुए? करीब करीब 5 साल हो गया हमें। 5 साल हो गए। अब तक आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है देसी गाय के अच्छा साथ? रहा। बहुत अच्छा रहा है। आप नए पशुपालकों को क्या मैसेज देना चाहेंगे ताकि वो देसी गायों की तरफ आए, अच्छे पशुपालक बन सके? अच्छी गाय लाओ, नस्ल की गाय हो देसी, अच्छी पालो तो बहुत प्रॉफिट है इसमें। मतलब बहुत सुंदर, बहुत ही घनी बढ़िया है जी। सर मुझे आप एक ही बात ये बताएं भी, जो नए पशुपालक हैं वो देसी गाय खरीदना चाहते हैं, आप देसी गाय उनको प्रोवाइड करा सकते हो? हाँ, प्राइवेट हम बताएंगे उन्हें भी, हम नहीं करवा पाएंगे, उन्हें भेजेंगे जहाँ पे हम मतलब देंगे, उन्हें एड्रेस बताएंगे। तो सर आप मुझे अपना जो कॉन्टैक्ट नंबर है जरूर प्रोवाइड कराएं नए किसी किसान वीरों को। हाँ, आप 97 59 59 8088 14। सर आपने बहुत अच्छी जानकारी दी, इसके लिए सर आपका बहुत उम्मीद है किसान वीरों आपको आज का पार्ट जरूर पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और पास वाली घंटी भी जरूर दबाएं।